नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मनीष आपका सवाल करता हूँ। आजकल कोरोना की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे हैं। जैसे कि मोस्टली काफ़ी मेरे जानकारों को मेरे को सुनने को मिल रहा है, देखने को मिल रहा है कि गले में बहुत खराश रहती है, जुकाम रहता है, बलगम जमी रहती है। तो मैं आपको एक ऐसा नेचुरोपैथी का नुस्खा बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही कारगर नुस्खा है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। और इसको करने से आपको बहुत जल्दी, जिसको भी जुकाम है या गले में खराश है या कफ बहुत बन रहा है, बहुत जल्दी आराम मिलेगा और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सबसे बड़ी बात है, ये प्राकृतिक चिकित्सा का एक छोटा सा चिकित्सा है जिसके द्वारा हम इस तरह की गले से संबंधित बीमारी को ख़त्म करते हैं। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको इस प्रकार के 2 हैंड टॉवल लेने हैं और 2 पतीले लेने हैं। एक पतीले में उबलता हुआ पानी लेना है और एक पतीले में बर्फ़ वाला पानी लेना है। और उसके बाद इसको तौलिए को इस तरह तय मार के आपको ऐसे तौलिए की तय मार के पानी में भिगोना है। ध्यान रखना है कि ये पानी से आपका हाथ ना चले। गीला करके इसको अच्छी तरह निचोड़ देना है पानी तौलिए को और फिर इस प्रकार से इसको थोड़ा हिला के, ताकि थोड़ा गर्माइश इसकी निकल जाए, तय मार के ऐसे गले पे रख देना है इस तरीके से। अगर ध्यान रखना है कि गर्म बहुत ज़्यादा ना हो, अगर गर्म ज़्यादा लगे तो ऐसे रखना है, हटाना है, रखना है, हटाना है। और जब गले पे महसूस हो कि रखे व्यक्ति के जब गले को महसूस हो के भी रख सकते हैं तो छोड़ देना है। लेकिन जब ये शुरू करें तो 2 मिनट का प्रोसेस है, घड़ी देख के काम करें आप। तो 2 मिनट तक ऐसे पड़े रहने देना है। उसके साथ फिर दोबारा अगला तौलिया तैयार करना है। जो बर्फ़ वाला पानी है आपका, उसमें इसको डाल के भिगोना है, इस तरीके से निचोड़ के रखना है। और जैसे ही ये तौलिया आपने जो गर्म पानी का लगाया था, जैसे ही 2.25 मिनट हो जाए, यानी कि 2 मिनट पूरे होने में 15 सेकंड बचे, तो दूसरा तौलिया आपको तैयार रखना है अपने हाथ में लेके इस तरीके से। और जैसे 2 मिनट हो, इसको उठा के रख देना साइड में और ठंडा तौलिया तुरंत रख देना है ऐसी चारों लपेट के आराम से। इसको बार बार हटाना लगाना नहीं है, छोड़ देना है। ये 1 मिनट के लिए रखना है। तो जैसे 45 सेकंड तैयार हो, 45 सेकंड हो, आपका अगला तौलिया फिर से तैयार रहना चाहिए गर्म पानी वाला। और 1 मिनट होते ही इस तौलिया को हटा लेना है और ऐसे इसको यहाँ रख देना है, गर्म तुरंत रख देना है बस। तो ये पड़ा रहेगा ऐसे। तो ये प्रोसेस 4 दफ़ा करना है। 4 दफ़ा गर्म 2 मिनट के लिए लगाना है और 4 दफ़ा ठंडा 1 मिनट के लिए लगाना है। शुरुआत गर्म से होगी और ख़त्म ठंडे से होगा। तो ये करने से हमारे जो गले की यहाँ पे हज़ारों ग्रंथियाँ हैं, ये हमारे नाक से और छाती से संबंधित रहती हैं। तो यहाँ पे ठंडा गर्म करने से नाक को आराम मिलता है, गले में जो खराश है, बलगम है, खांसी है, उसको आराम मिलता है और चेस्ट को भी आराम मिलता है। इसका लॉजिक क्या है साइंटिफिक, कि जब हम गर्म लगाते हैं तो गर्मी में हमारे सेल्स फैलते हैं और जैसे हम ठंडा रखते हैं वो इकट्ठे होते हैं, संकुचित होते हैं। तो जब ये बार बार सेल फैलते हैं, संकुचित होते हैं, इससे हमारे यहाँ गले के आसपास जो ग्रंथियों में डेड सेल पड़े वो हट जाते हैं और हमारा ये जो ग्लैंड्स है यहाँ पे अच्छी तरह काम करने लग जाते हैं। तो इसका प्रयोग आराम से कर सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि गर्म ज़्यादा तेज़ी से उसको आपके मरीज़ को ना लग सके। बस कर दें। तो आपने देखा, इस प्रकार से इस प्रयोग का आप कर सकते हैं। आज के कोरोना टाइम के अंदर गले की बहुत तकलीफ़ें हो रही हैं, तो इसका प्रयोग करेंगे तो आपको इस तकलीफ़ से आराम मिलेगा। नॉर्मल दवाई, आप होम्योपैथिक दवाई भी इसके लिए खा सकते हैं, पर इसका प्रयोग जरूर कीजिए। 2-3 बार ये प्रयोग सुबह शाम आपको करना है। सुबह और शाम को 2-3 बार आप करेंगे तो आपको गले में बहुत अच्छा फीलिंग आएगी और आपको महसूस होगा कि आपकी जो प्रॉब्लम चल रही है वो ख़त्म होती जा रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके साथ मैं वीडियो ख़त्म करता हूँ। ऐसी आपको अलग जानकारी मैं देता रहूँगा। थैंक यू वेरी मच।